छोड़ दी। आया? हेलो व्यूअर्स, हमारे सामने फैसल भाई बैठे हैं। इन्हें काफ़ी टाइम से इनकी गर्दन में दर्द था, सर्वाइकल प्रॉब्लम थी और लोअर बैक में काफ़ी दर्द था। इन्हें झुकने में और तेज चलने में काफ़ी परेशानी होती थी। आज ये हमारे पास आए हैं और फर्स्ट टाइम इन्होंने अपनी कायरोप्रैक्टिक थेरेपी ली है। आइए जानते हैं इनसे इनके बारे में कि आप कायरोप्रैक्टिक के बाद कैसा महसूस कर रहे हैं। बहुत अच्छा फील हो रहा है, काफ़ी लाइट फील हो रहा है और झुकने में भी प्रॉब्लम थी मुझे, अब वो बिल्कुल नहीं है। हमारी वॉइस से कुछ कहना चाहेंगे? किसी को कोई प्रॉब्लम है तो आए हमारे पास। किसी को ऐसी वाली प्रॉब्लम हो, पेन वाली कमर की या गर्दन की, जोड़ों की, तो आप यहाँ पर जरूर आइए। थैंक यू।